हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। सर्दियों में ज़ुकाम होना, कॉमन कोल्ड होना ये आम बात है। ज़ुकाम होने की हालत में जब हम चिकनी चीज़ें, तली हुई चीज़ें और खाकर और ठंडा पानी पी लें तो खांसी हो जाती है। खांसी वैसे तो दो तरह की है, एक सूखी खांसी, एक बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी का कारण तो एलर्जिक है, किसी चीज़ की एलर्जी हो, उससे ठंडी हवा से भी हो जाती है, धूल कणों से, पाउडर लगाने से भी कई चीज़ों से एलर्जी हो जाती है। लेकिन बलगम वाली खांसी, बलगम तभी पैदा होता है जब चिकनाई के ऊपर पानी पी लिया जाए। मिठाइयाँ खाकर गरम गरम उसके ऊपर ठंडा पानी पी लें, और समोसे खा लिए, कचौरी खा ली, उस पर ठंडा पानी पी लिया, पराठे खा लिए, उस पर ठंडा पानी पी लिया, तो नेचुरली बलगम बन जाता है। वो बलगम फेफड़ों में जमा हो जाता है। अगर खांसी के साथ निकलता रहे फिर तो ठीक है, एक दो दिन में निकल जाता है। लेकिन कई बार वो बलगम फेफड़ों में जमा हो जाता है, चिपक जाता है। इसको बहुत मुश्किल से निकाला जा सकता है, लेकिन आयुर्वेद में बहुत अच्छा नुस्खा है। इस नुस्खे को आजमाएं और परहेज रखें तो जल्द ठीक कर देता है। परहेज लास्ट में बताऊंगा, वीडियो को आखिर तक अच्छी तरह ध्यानपूर्वक सुने। क्या करना है, हमें 50 ग्राम सौंठ ले लें, 50 ग्राम पीपर, जिसको पीपल भी बोलते हैं, पिपरी भी बोलते हैं, मग पीपर भी बोलते हैं। और तीसरी चीज़ है काली मिर्च, 50 ग्राम काली मिर्च ले लें। उसको तीनों को मिलाकर कूट पीस कर बारीक पाउडर बना लें। इस पाउडर को किसी पतले कपड़े से, चुन्नी वगैरह से या मलमल के कपड़े से छान लें। बारीक पाउडर जितना होगा उतना ही अच्छा रिजल्ट देगा। इस पाउडर को सूखी कांच के जार में, एयर टाइट जार में सुरक्षित रखें। सर्दी सर्दी काम देगा पूरा। गर्मियों में भी हो जाती है कफ वाली खांसी, तब भी ले सकते हैं, तब थोड़ा लेने का तरीका चेंज हो जाएगा। गर्मियों में लेना है तो उसके अंदर फिर 1 चम्मच सौंफ भी डालनी पड़ेगी बनाते वक्त। अब बनाने का और लेने का क्या तरीका है, इसको एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यानपूर्वक सुने, गलती नहीं करना। 7-8 साल के बच्चे की मात्रा आधी होगी। मैं बड़ों की मात्रा को विस्तार से बताता हूँ। एक पतीले में 1 गिलास पानी लें और उसके अंदर 1 चम्मच भर के, ये जो छोटी चम्मच होती है जिससे हम खाना खाते हैं, 1 चम्मच भर के डाल दें। धीमी आंच पर गैस को चालू कर दें, गैस धीमी आंच पर पकने दें इसको, गैस को तेज़ नहीं करना है, और ढककर पकाएं। पकाते वक्त सर्दियों में सौंफ डालने की ज़रूरत नहीं है। जिसके शरीर में गर्मी बढ़ी हुई है वो 1 चम्मच से बड़ी सौंफ डाल सकता है, और 3-4 पत्ते तुलसी के भी डाल लें, अच्छा रिजल्ट आता है। धीमी आंच पर पकने दें। जब पानी आधा रह जाए, यानी 1 गिलास पानी लिया था उसका आधा रह जाए, तब गैस को बंद कर दें और छान कर उसके अंदर धागे वाली मिश्री हो तो मिला लें, नहीं तो अच्छी क्वालिटी का गुड़ मिला लें। मिलाकर गरम गरम चाय की तरह पिएं। दूध नहीं डालना है इसमें, ये वैसे ही स्वाद होता है और बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। गले में जमी बलगम, छाती में घर घर की आवाज़ होना, यानी
एक तो तब लेना है जब खांसी आपको बहुत ज़्यादा तंग कर रही है। दूसरा, रात को सोते वक्त तो हर हालत में लेना है। खाना खाकर आधा पौना घंटा बाद आप इसको बनाकर और पी लें। गरम गरम चाय की तरह सिप सिप करके पिएं। बहुत अच्छा रिजल्ट है। ध्यान देने वाली बात यह है परहेज। परहेज होंगे तो नुस्खा ज़रूर काम करेगा। परहेज में क्या आता है, इसको पीते ही ठंडा पानी नहीं पीना, फ्रूट्स ठंडे नहीं खाने, तो इस गलती को बिल्कुल ना करें। खट्टी चीज़ें, चिकनी चीज़ें, डीप फ्राइड समोसे कचौरी वगैरह बिल्कुल ना खाएं। जब खांसी ठीक हो जाए फिर अपने शौक़ पूरे कर लें, लेकिन चिकनी चीज़ें, तली हुई चीज़ें खाकर कभी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। फ्रिज की चीज़ें छोड़ दें जब तक खांसी ठीक ना हो। ये चीज़ें ध्यान रखने वाली हैं। नुस्खे को दिन में 1 बार 2 बार यूज़ कर सकते हैं। ख़ास तौर से रात के टाइम सोते वक्त ज़रूर करना है। आप देखेंगे कि थोड़ी सी खांसी आते ही बलगम बाहर निकलेगा, उसको थूक देना है बाहर, अंदर नहीं निकलना। बलगम निकलता जाएगा और फेफड़े साफ होते जाएंगे। ये 3 दिन 4 दिन में कंप्लीट ठीक करने की ताकत रखता है। तो आपको अगर इस नुस्खे से अच्छा रिज़ल्ट मिले तो अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, सबके साथ शेयर करें। सेवा भावना, समाज कल्याण में यूँ सोच के शेयर करना है, सेवा भावना के द्वारा शेयर करना है कि मैं समाज की सेवा के लिए ये नुस्खा शेयर कर रहा हूँ। आप भी इसी तरह सेवा भावना से शेयर करना। धन्यवाद।